इंडोनेशिया में होने वाली रिवायती कश्ती रेस के दौरान 11 साला तालिब इल्म रेयान अरकान दाखा के दिलचस्प और मुनफरिद डांस ने दुनिया भर के दिल जीत लिए। वीडियो इतनी मकबूल हुई कि अमेरिका, बरतानिया, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया समेत कई ममालिक के खिलाड़ी इसी डांस को फॉलो करने लगे हैं। ये वाकया इंडोनेशिया की सदियों पुरानी सकाफती कश्ती रेस के दौरान पेश आया, जहां हर कश्ती के फ्रंट पर एक बच्चा या बच्ची खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाने के लिए डांस करता है। बीबीसी के मुताबिक रेयान ने ये डांस खुद तख्लीक किया और किसी प्लानिंग के बगैर फिलबदी रक्स शुरू कर दिया। रेयान ने बीबीसी को बताया कि मैंने इस डांस का पहले कोई मंसूबा नहीं बनाया था, बस दिल में आया और मैंने डांस शुरू कर दिया। मुझे नहीं मालूम था कि ये इतना मकबूल होगा।